जो है ना हमारा लग चुका है दोस्तों। वीडियो में आप देख सकते हो किस तरीके से जो है ना हमारा खरगोश जाल में लग गया है। माशाल्लाह बहुत बड़ा खरगोश है। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमशेद खान हूँ। आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल शिकार और पकवान की दुनिया। दोस्तों इस जंगल में आज जो है ना हम खरगोश के शिकार करने के लिए आए हुए हैं। ये मेरे दोस्त हैं, आप देख सकते हो जो ना हमने सबसे पहले खरगोश के लिए इन जाल को लगाना है। जाल लगाने का तरीका दोस्तों यही है कि जो जंगल वाला एरिया होता है जहाँ पर आप जो है ना खरगोश जाल के बगैर नहीं पकड़ सकते, तो वहाँ पर जाल ज़रूरी होता है खरगोश को पकड़ने के लिए। ये सबसे पहले किनारे से हमने जो है ना बांध दिया है और यहाँ आप देख सकते हो इसको किसी साफ़ जगह में जो है ना आगे बिछाना है ताकि नीचे कोई गन लकड़ियाँ वगैरह ना हो। फिर बाद में जब इसको फोल्ड करते हैं तो फिर ये जो है ना मसला बन जाता है, फिर मुश्किलात होती है जाल जो है ना उसमें जब गन दड़ा हो। तो ये आप देख सकते हो हमारा मामू जो है ना आगे जाल बिछा रहा है। तो सबसे पहले हमने इस जाल को बिछाना है और उसके बाद ये आप देख सकते हो मेरे पीछे जो ये जितना जंगल है, इस जंगल को किसी लकड़ी या पत्थर वगैरह से खरगोश को हमने भगा कर लेकर आना है। इस साइड पे जाल वाले साइड पे हमने भगा कर लेकर आना है। तस्वीर सही। तो दोस्तों जाल हमारा जो है ना उस किनारे में लगा हुआ है। इधर से जो है ना हम खरगोश को भगाएंगे। इन इलाकों से हमने खरगोश को भगाना है उस साइड के जाल की साइड पे। ये देख सकते हो हमारे पास जो साथ जो लड़के हैं ये पत्थर मार रहे हैं। आप पत्थर या किसी लकड़ी वगैरह से इन जड़ियों को मारोगे तो इससे अगर खरगोश अंदर बैठे होगा तो वो भाग जाएगा जाल की साइड पे। रसोई आज तेरे बोला है कहाँ तसीब ना नरना नवजा तमुसर साले असीब तब बार खो वाले आला आराम सर आराम सर। नहीं वाला खाना ये जो है ना हमारे दोस्त इन्हें यहाँ से खरगोश को भगाने की कोशिश कर रहे हैं। अले आई लोन के किनारे तो ऐसी वाले पहला किनारे रखा अले वाला पहला वाला पहला गुलू तो है पसने वाला। देर अगला दोस्तों खरगोश जाल की साइड पे चला गया है, इन जड़ियों में बैठा था। दोस्तों ये देख सकते हो माशाल्लाह खरगोश जो है ना हमारा लग चुका है। दोस्तों वीडियो में आप देख सकते हो किस तरीके से जो है ना हमारा खरगोश जाल में लग गया है। माशाल्लाह बहुत बड़ा खरगोश है। ये दोस्तों शिकार का मजा होता है। दोस्तों ये देख दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह जो ना हमारा शिकार जो ना लग चुका है। यही दोस्तों जाल का तरीका होता है खरगोश शिकार का।
किस तरीके से जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है जाल का। दोस्तों अगर आपके इलाके में भी जो है ना पहाड़ और जंगल है तो आप भी खरगोश एक बार ज़रूर पकड़ें, तो आपको पता चल जाएगा कि इस खरगोश का शिकार कितना मज़ा करता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।